आज हम आपको मैसी फर्गूसन की पूरी जानकारी देंगे भाई। ये ट्रैक्टर 50 हॉर्स पावर का है और इसका जो इंजन है 2700 सीसी का है, सिम्पसन कंपनी का, और बोस कंपनी का पंप है, इनलाइन पंप। इसमें आपको पावर स्टीयरिंग और दोनों ऑप्शन मिलेंगे जो आप लेना चाहें। फ्रंट टायर जो हैं इसके 616 के, और जो पीछे वाले टायर हैं वो है 13/6/28 के। 35 किलोग्राम का इस तरफ वेट लगा रखा कंपनी ने और 35 किलोग्राम का उस तरफ लगा रखा है। डबल क्लच में ट्रैक्टर है और नीचे पायदान देखने को मिलेंगे। 4 गियर आगे और 1 गियर पीछे देखने को मिलेगा भाइयों। ये पीटीओ वाला दे दिया भाई कंपनी ने। 1700 किलोग्राम इसकी लिफ्ट कैपेसिटी है। टोटल वजन ट्रैक्टर का है 1915 किलोग्राम। भाइयों अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो लाइक करें और ऐसी वीडियो देखने के लिए भाई अपने चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद भाइयों।